वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है जी। बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम इमरान गुलजार है और ये मेरा पहला टाइपिंग टेस्ट है। अच्छा बेटा, एक आपसे क्वेश्चन भी हमने करना है। मुझे आप ये बता दें कि कीबोर्ड किसने बनाया है? डॉगलस एंगलबर्ट। डॉगलस इंगलबर्ट ने तो नहीं कीबोर्ड। क्यों फहरान, किसने की डॉगलस इंगलबर्ट ने बनाया कीबोर्ड? डॉगलस इंगलबर्ट ने कीबोर्ड बनाया है? नहीं नहीं, इसे किसने? डॉगलस एंगलबर्ट ने सटी ने माउस बनाया यार। क्या बनाया है यार? कीबोर्ड। डॉगलस इंगलबर्ट ने माउस बनाया है या कीबोर्ड बनाया है? हाँ, फिर कीबोर्ड किसने बनाया है? क्रिस्टोफर लैथम जोलिस ने। चले ठीक है, सवाल आपका सही मान लेते हैं हम। ठीक है बेटा, लिखना शुरू करें जी। अब आपने अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस देने की कोशिश करनी है। शाबाश, गुड जी इमरान, वेरी गुड। यार नहीं, रीसेट आप एक दफ़ा ही बस करना है, अब ज़्यादा आप रीसेट नहीं कर सकते इसमें। आपको चाहिए कि रीसेट से परहेज़ करें। शाबाश इमरान, वेरी गुड। मेहर बेटा, आपको भी अपने कंप्यूटर पे जाना चाहिए। यस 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 यस, ये मैं पहुंच गया। क्या स्पीड आई है जी? 56। यस जी, 56 हमने नोट कर ली है। इमरान बेटा आपकी स्पीड लेकिन 50 से ऊपर ही है। वेरी वेल, बहुत ज़बरदस्त स्कोर है। थैंक यू जी।